वाई डू वी यॉन? यॉनिंग बॉडी का सीक्रेट सिग्नल। जब हम थकते हैं या बोर होते हैं, ब्रेन को एक्स्ट्रा ऑक्सीजन चाहिए होता है। एंड हाउ डज इट वर्क? माउथ ओपन, डीप ब्रेथ, लंग्स फिल विद फ्रेश ऑक्सीजन, ब्रेन फ्रेश हो जाता है। फन फैक्ट ये है कि कंटेजियस यॉनिंग, जब कोई यॉन करता है दूसरे भी यॉन करते हैं। ये ब्रेन की एम्पैथी का साइन है। यॉनिंग भी बॉडी का कूलिंग सिस्टम है। ब्रेन टेम्परेचर कम करता है और अलर्टनेस बढ़ाता है। अब बताओ, डज इट हैपन टू यू? कमेंट बिलो।